श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हरण भव भय दारुण नव कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम कंदर्प अगणित अमित छवि नव नील नीरद सुंदरम पट पीत मानहु तड़ित रुचि शुचि नौमि जनक सुतावरम भजु दीन बंधु दिनेश दानव दैत्य वंश निकंदनम रघुनंद आनंद कंद कौशल चंद्र दशरथ नंदनम सिर मुकुट कुंडल तिलक चारु उदार अड़ग विभूषणम अजानुभुज शर चाप धर संग्राम जित खर दूषणम इति वदति तुलसीदास शंकर शेष मुनि मनरंजनम मम हृदय कंज निवास कुरु कामादि खल दल गंजनम मनुजाहि राचयु मिलहि सोवरु सहज सुंदर सावरो करुणा निधान सुजान शीलु स्नेह जानत रावरो एहि भांति गौरी असीस सुन सिय सहित हिय हर्षित अली तुलसी भवानी पूजी पुनि पुनि मुदित मन मंदिर चली जानी गौरी अनुकूल सिय हिय हर्षु न जाई कहीं मंजुल मंगल मूल वाम अंग फरकन लगे। श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हिंदी में सुनेंगे। हे मन कृपालु श्री रामचंद्र जी का भजन कर, वे संसार के जन्म मरण रूप दारुण भय को दूर करने वाले हैं। उनके नेत्र नव विकसित कमल के समान है, हाथ मुख और चरण भी लाल कमल के सदृश है। उनके सौंदर्य की छटा अगणित कामदेवों से बढ़कर है। उनके शरीर का नवीन नील सजल मेघ के जैसा सुंदर वर्ण है। पीताम्बर मेघ रूप शरीर में मानो बिजली के समान चमक रहा है। ऐसे पावन रूप जानकी पति श्री राम जी को मैं नमस्कार करता हूँ। हे मन, दीनों के बंधु, सूर्य के समान तेजस्वी, दानव और दैत्यों के वंश का समूल नाश करने वाले, आनंद कंद कौशल देश रूपी आकाश में निर्मल चंद्रमा के समान दशरथ नंदन श्री राम का भजन कर, जिनके मस्तक पर रत्न जड़ित मुकुट, कानों में कुंडल, भाल पर तिलक और प्रत्येक अंग में सुंदर आभूषण सुशोभित हो रहे हैं, जिनकी भुजाएं घुटनों तक लंबी हैं, जो धनुष बाण लिए हुए हैं, जिन्होंने संग्राम में खरदूषण को जीत लिया है, जो शिव शेष और मुनियों के मन को प्रसन्न करने वाले और काम क्रोध लोभ आदि शत्रुओं का नाश करने वाले हैं। तुलसीदास प्रार्थना करते हैं कि वे श्री रघुनाथ जी मेरे हृदय कमल में सदा निवास करें। जिससे तुम्हारा मन अनुरक्त हो गया है, वही स्वभाव से ही सुंदर सांवला वर श्री रामचंद्र जी तुमको मिलेगा। वह दया का खजाना और सुजान है, तुम्हारे शील और स्नेह को जानता है। इस प्रकार गौरी जी का आशीर्वाद सुनकर जानकी जी समेत सभी सखियां हृदय में हर्षित हुई। तुलसीदास जी कहते हैं, भवानी जी को बार बार पूजकर सीता जी प्रसन्न मन से राजमहल को लौट चली। गौरी जी को अनुकूल जानकर सीता जी के हृदय में जो हर्ष हुआ वह कहा नहीं जा सकता। सुंदर मंगलों के मूल उनके बाएं अंग फड़कने लगे।